दोस्तों, ब्राज़ील में लोमड़ी व कुत्ते की दुनिया की पहली हाइब्रिड ब्रीड मिली है, जिसकी तस्वीर ऑनलाइन सामने आई है। बकौल स्टडी, डॉगसिम नामक हाइब्रिड माँ की माँ पंपास लोमड़ी, जबकि पिता अज्ञात नस्ल का पालतू कुत्ता है और इसमें कुत्ते व लोमड़ी की असामान्य विशेषताएं हैं। दरअसल एक दुर्घटना में घायल हुई डॉगमिस को पशु चिकित्सालय लाने पर जब देखा गया तो इसके बारे में ये जानकारी प्राप्त हुई। आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। धन्यवाद।